अगर आप काली मिर्च अपने खाने में ऐड करेंगे और काली मिर्च रूटीन में खाएंगे तो काली मिर्च को खाने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे और काली मिर्च का इस्तेमाल करने से कई बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है। मेन जो है, आप अगर काली मिर्च अपने खाने में ऐड कर लेते हैं, काली मिर्च का पाउडर या साबुत जैसे भी आप चाहें, तो आपका डाइजेशन जो है बहुत अच्छा होगा और आपका पेट बहुत अच्छा रहेगा। आप कोई भी चीज़ खाएंगे तो वो डाइजेस्ट आपको होगी।